हाय दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं नए घड़ी के साथ कलर चेंजिंग डिजिटल अलार्म क्लॉक। आपका हमारे चैनल दिगोस टुडेज ट्रेंड में स्वागत है। ये जो डिजिटल क्लॉक आप देख रहे हैं, जिसे मैंने फ्लिपकार्ट से ख़रीदा है, जो कि अराउंड 299 में मैंने इसको ख़रीदा है। आप चाहे तो इसे कहीं से भी खरीद सकते हैं। ये और भी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म में बिकता है, अमेजोन, पेटीएम, स्नैपडील एक्सेट्रा, जहाँ से मर्जी आप खरीद सकते हैं। आज हम आपको दिखाते हैं कि ये कैसे काम करता है। इस बॉक्स के अंदर आपको मिलता है एक यूज़र मैनुअल, जिसमें इसको इस्तेमाल की विधियां बताई गई है। आइए हम देखते हैं कि ये किस तरह का प्रोडक्ट है। ये प्योर प्लास्टिक का है और हल्का है वेट में, इसमें कुछ खास वजन नहीं है। आइए देखते हैं बैटरी लगा के। इसमें 3 पेंसिल सेल की जगह दी गई है, जिससे ये चालू होगा। और आप देख सकते हैं कि बैटरी डालते ही वाओ, म्यूजिक अच्छा है। और आप देख सकते हैं कैसे इसका कलर चेंज हो रहा है। और इसके डिस्प्ले की बात करें तो इसके डिस्प्ले में ऊपर टाइम, नीचे डे और मंथ, डेट, और सबसे लास्ट में आप देख सकते हैं कि किस तरह से टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर ये दिखा रहा है। बहुत ही सुंदर है, लाइट वेट है और वैल्यू फॉर मनी है। 299 में ये एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट साबित हो सकता है। वाह, आप देख सकते हैं कि कैसे इसके अब तक कितने सारे कलर चेंज हो चुके हैं और ये अपने आप सारे कलर चेंज होते हैं। और लाइट बंद होने पर ये जो आप देख रहे हैं बटन्स दिए हुए हैं, इस पे जैसे ही प्रेशर जाता है तो लाइट दोबारा चल जाती है। अलार्म फंक्शन है इसमें। और हम बात करें इस प्रोडक्ट की तो ये मेड इन चाइना है। क्वालिटी इसकी अच्छी है और इस तरह से ये इसके बॉक्स पे इसकी सारी जानकारी दी गई है। और अब हम बात करें इस प्रोडक्ट की रेटिंग की तो हम इसको देते हैं 10 आउट ऑफ 7/5। थैंक यू गाइस, धन्यवाद।